Good afternoon, students. In the previous lecture, we studied the equation of a line passing through a given point and parallel to a given direction. ने उसमें हमने किया था R is equal to the equation of line is R is equal to A plus lambda B. ये previous lecture में हमने किया था. Where the line passes through the point whose position vector is A and the line is in the direction of B or the line is parallel to the vector B. Equation of a line passing through the point whose position vector is A and this is parallel to the direct to the vector B is given by R is equal to A plus lambda. ये हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, लेकिन अब इस वक्त हम निकालेंगे इक्वेशन ऑफ अ लाइन पासिंग थ्रू टू गिवन पॉइंट्स हूज पोजीशन वेक्टर्स आर ए एंड बी. इक्वेशन ऑफ अ लाइन पासिंग थ्रू टू पॉइंट्स हूज पोजीशन वेक्टर्स आर ए एंड बी इज आर इज इक्वल टू ए प्लस लैम्डा टाइम्स बी माइनस ए. व्हाट इज लैम्डा? वेयर लैम्डा इज अ स्केलर, दैट यू नो. अब इसका प्रूफ हम कैसे देंगे? ठीक है, तो ये देखो, इट इज वेरी सिंपल. लेट एल बी दिस लाइन विच पासिस थ्रू टू पॉइंट्स, वन इज पॉइंट ए, अनदर इज पॉइंट बी. इट पासिस थ्रू दीज टू पॉइंट्स ए एंड बी एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ ए ओ ए, पोजीशन वेक्टर ऑफ ए ओ ए इज ए एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ बी, पोजीशन वेक्टर ऑफ बी ओ बी इज बी. ठीक है, पोजीशन वेक्टर ऑफ ए ओ ए दैट इज ए एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ बी ओ बी इज गुड बी. यानी कंसिडर अ लाइन एल विच पासिस थ्रू टू पॉइंट्स ए एंड बी, साइड दैट पोजीशन वेक्टर ऑफ ए इज ए एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ बी ओ बी इज गुड बी. ये दिया गया है, दिस लाइन पासिस थ्रू दीज टू पॉइंट्स. अब हम इसके बाद क्या करते हैं, एक ऑर्बिटरी पॉइंट इस पर लेते हैं कहीं पर. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज ए पॉइंट पी whose position vector is R, यानी जो OP है, OP किसके बराबर है? That is R. So let P be any point on the line. Let P be any point, arbitrary point होता है, कहीं पर भी आप ले सकते हो. Be any point on line L and position vector of P and OP. Let position vector of P OP is equal to R. ठीक है. Now, यहां पर मैं दो वेक्टर्स लूंगा. एक लूंगा वेक्टर AP, वेक्टर AP किसके बराबर है? दैट इज OP माइनस OE, दैट यू नो बाय वेक्टर्स. वो किसके बराबर आएगा? दैट इज R माइनस A. और दूसरा लूंगा AB, AB वेक्टर किसके बराबर आएगा? वेक्टर B माइनस वेक्टर A. That is equal to B minus A. ये दो वैक्टर मैंने निकाले, AP and AB. Now, AP जो दो वैक्टर्स है, AP and AB are collinear vectors. Collinear vectors. ये collinear vectors है, ठीक है. यहां आप देख सकते हो, they are collinear vectors. Collinear vectors क्या होते हैं? Vectors which are also known as parallel vectors, which are either in the same direction or maybe in opposite direction. So ye ek hi direction mein hai, so they are collinear vectors. Therefore jo AP hoga, if two vectors are collinear, then one vector can be written as lambda times another vector, scalar times another vector. Agar do vectors collinear hote hain, agar do vectors A aur B collinear hai, then A can be written as A is equal to M times B. वही है, मैंने लिखा AP is equal to lambda times B. M के बदले lambda लिखा. ठीक है. Now what is AP? AP हमने अभी निकाला. That is R minus A. R minus A is equal to lambda. और AB किसके बराबर है? That is equal to B minus A. ठीक है. Therefore यहाँ से निकलेगा R is equal to A आएगा. यहाँ ये बनेगा plus A. A plus lambda times b minus a. This gives the equation of line. N vector form is the equation of line in vector form. So this is the equation of a line in vector form.
the line which passes through two points A and B, whose Poisson vectors are A and B, is given by R as A plus lambda times B minus A, where lambda is a scalar. So ye formula aapko yaad rakhni hai, equation of any line passing through two points whose Poisson vectors are A and B is given by R is equal to A plus lambda times B minus A. ठीक है, अब हम इसकी कार्टेशियन इक्वेशन निकालें. दिस इज वेक्टर फॉर्म, नाउ इन कार्टेशियन इक्वेशन, कार्टेशियन फॉर्म. कार्टेशियन फॉर्म में हम क्या करेंगे, उसमें हम क्या करते हैं, ए और बी के कोऑर्डिनेट्स हम लेते हैं. यानी उसमें ए और बी के कोऑर्डिनेट्स होंगे. लेट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ ए बी एक्स वन वाई वन जेड वन एंड कोऑर्डिनेट्स ऑफ बी बी एक्स टू वाई टू जेड टू. दैट इज टू फाइंड द इक्वेशन ऑफ अ लाइन व्हिच पासेस थ्रू टू पॉइंट्स एक्स वन वाई वन जेड वन एंड एक्स टू वाई टू जेड टू. देयरफॉर पोजीशन वेक्टर ऑफ ए, वो ए किसके बराबर होगा, वो आएगा एक्स वन आई, दैट यू नो वेक्टर उसमें किया है वाई वन जे प्लस जेड वन के. एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ बी ओ बी, वो क्या आएगा, एक्स टू आई प्लस वाई टू जे प्लस जेड टू के. उसके बाद सेम थिंग, लेट पी बी एनी पॉइंट ऑन द पी बी एन आर्बिट्री पॉइंट ऑन द लाइन हूज कॉर्डिनेट्स आर, उसके कॉर्डिनेट्स हम लेते हैं एक्स वाई जेड. लेट पी एक्स वाई जेड बी एनी पॉइंट ऑन द लाइन, बी एन आर्बिट्री पॉइंट ऑन द लाइन. देयरफॉर पोजीशन वेक्टर ऑफ पी ओ पी किसके बराबर आएगा, वो आएगा एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के. ठीक है, अब फिर मैं निकालूंगा वही दो वेक्टर. देयरफॉर वेक्टर ए पी, ए पी किसके बराबर है, ओ पी माइनस ओ ए, ओ पी माइनस ओ ए, ये किसके बराबर आएगा, वो आएगा ओ पी इज एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के माइनस ओ ए, ओ इज एक्स वन आई प्लस वाई वन जे प्लस जेड वन के. ये दिस ओ ए, दिस ओ पी, वैल्यूज ऑफ टू की. लेट मी सिंप्लीफाई दिस. एम्प्लॉइज ए पी किसके बराबर है, एक्स आई माइनस एक्स वन आई, ये बनेगा एक्स माइनस एक्स वन इंटू आई प्लस वाई वाई माइनस वाई वन इंटू जे प्लस जेड माइनस जेड वन इंटू के, जेड माइनस जेड वन इंटू के. ये हो गया ए पी. और क्या निकालेंगे, बी पी निकालेंगे आल्सो ए पी, और दूसरा निकालेंगे ए बी. ए बी किसके बराबर आएगा, पोजीशन वेक्टर ऑफ बी माइनस पोजीशन वेक्टर ऑफ ए, वो भी यहां पर करो आप ओ बी माइनस ओ ए. अब नाउ आई विल राइट डायरेक्टली एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू आई, आएगा एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू आई. डायरेक्टली मैं कर रहा हूं वाई टू माइनस वाई वन इंटू जे, ओ बी माइनस ओ ई, वाई टू माइनस वाई वन इंटू जे प्लस वाई टू माइनस वाई वन इंटू जे प्लस जेड टू माइनस जेड वन इंटू के, जेड वन माइनस जेड टू इंटू के. तो ये वेक्टर ए पी हो गया, ये वेक्टर बी पी हो गया. बट ए पी एंड बी पी आर, ए पी एंड ए बी आर कोलिनियर वेक्टर्स, बट ए पी एंड एंड ए बी आर कोलिनियर, विच एम्प्लॉयज अगर कोलिनियर वेक्टर्स होंगे जैसे पहले किया था, तो ए पी किसके बराबर आएगा, लैम्डा ए बी एम्प्लॉयज ए पी. व्हाट इज ए पी, एक्स माइनस एक्स वन इंटू आई प्लस वाई माइनस वाई वन इंटू जे, वाई माइनस वाई वन इंटू जे प्लस जेड माइनस जेड वन इंटू के, जेड माइनस जेड वन इंटू के, इसको लैम्डा टाइम्स ए बी, ए बी एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू आई, एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू आई प्लस y2 टू माइनस वाई वन इंटू जे, वाई टू माइनस वाई वन इंटू जे प्लस
z2 माइनस z1 है, सॉरी यहां आप देख सकते हो, जब हम z2 माइनस z1 इंटू k, ठीक है. Now these are two vectors which are equal. This vector is equal to this vector. When two vectors are equal, when their corresponding components are equal. यानी i का कोफिशिएंट i के बराबर, j का कोफिशिएंट j के बराबर और k का कोफिशिएंट k के बराबर. So what does this mean? Equating the two, we get i का कोफिशिएंट है यहाँ पर x minus x1. और यहाँ से i का कोफिशिएंट lambda भी मल्टीप्लाई हो जाएगा lambda into x2 minus x1, which employs x minus x1 divided by x2 minus x1 is equal to lambda. ये हो गया. इसी तरह j का कोफिशिएंट y minus y1 is equal to j का कोफिशिएंट lambda into lambda के साथ मल्टीप्लाई पूरे को है lambda into y2 minus y1, which employs y minus y1 divided by y2 minus y1 is equal to lambda. And lastly, and z minus z1 क्या आएगा, z k का कोफिशिएंट या k का कोफिशिएंट lambda into k का कोफिशिएंट lambda into z2 minus z1, which employs z minus z1 by z2 minus z1 is equal to lambda. तो यहां से देखो आप, ये तीनों lambda के बराबर है. From these two we get क्या आएगा, therefore x minus x1 divided by x2 minus x1, x2 minus x1 is equal to y minus y1, y minus y1 by y2 minus y1, z minus z1 by z2 minus z1. This is the equation of line in Cartesian form. This is the Cartesian form. This is Cartesian. या किसी वक्त इसको हम बोलते हैं सिमेट्रिकल फॉर्म. सो द इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू टू पॉइंट्स x1 y1 z1 एंड x2 y2 z2 इज गिवन बाय x माइनस x1 बाय x2 माइनस x1 इज इक्वल y माइनस y1 डिवाइडेड बाय y2 माइनस y1 इज इक्वल z माइनस z1 बाय z2 माइनस z1. एक्चुअली अगर आप जब देखोगे 11th में आपने ये निकाला है, वहां प्लेन पर था वहां इतना ही आएगा x माइनस x1 डिवाइडेड बाय x2 माइनस x1 इज इक्वल y माइनस y1 बाय y2 माइनस y1. क्योंकि अगर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यहां से ये आएगा y minus y1 is equal to y2 minus y1, y2 minus y1 divided by x2 minus x1 into x minus x1. ये दो से वही आता है जो आपने 11th में किया है, इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू टू पॉइंट्स इन प्लेन x1 y1 एंड x2 y2. वो ये अर्थ है, वो यही है. सो यहां पर आप थर्ड कार्डिनल भी है इसलिए आ गया x minus x1 by x2 minus x1 is equal to y minus y1 by y2 minus y1 is equal to z minus z1 by z2 minus that one. This is the equation of a line in Cartesian form. Okay, let us solve some questions on the same. Now let us solve this question. This is exercise 11.2, question number 9. Very simple question. The question is find the vector and Cartesian equation of the line passing through the point 3 minus 2 minus 5 and 3 minus 2 6. Okay. इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे? दिस इज एक्स एक्सिस, दिस इज वाई एक्सिस, दिस इज जेड एक्सिस. दिस इज अ लाइन एल इट पासेस थ्रू टू पॉइंट्स ए. ए के कोऑर्डिनेट्स हैं 3 माइनस 2 माइनस 5 एंड बी. बी के कोऑर्डिनेट्स हैं 3 माइनस 2 6. So suppose the line passes through two points A and B. Therefore, question vector of A. Question vector of A किसके बराबर आएगा? 3i minus 2j minus 5k. And question vector of B. B is equal to वो क्या आएगा? 3i minus 2j plus 6k. ये थोड़ा सा इस क्वेश्चन पर डाउट. Let me check this question again. So this is A and this is B. Therefore equation of line kya hogi? Therefore equation of line iske barabar hoti hai R is equal to A plus
lambda b minus a. ठीक है, तो आएगा a, a is 3i plus 2j, 3i minus 2j, 3i minus 2j minus 5k plus lambda b minus a. b minus a अगर आप डायरेक्टली यहां पर देखोगे, b minus a 3 minus 3i that is 0i, फिर है minus 2j minus 2 minus plus 2j that is 0j and 6k minus 2 minus 6 plus that is 11k, 6 plus 5 plus 11k. Therefore we get r is equal to 3i minus 2j minus 5k plus lambda into 11k, lambda into 11k. 11 is, this is your answer. Or sometimes lambda is a scalar, 11 is a scalar. So you can write a sum r is equal to 3i minus 2j minus 5k plus lambda ke badle 11 into lambda that is a scalar, let us denote that by mu k. This is आप आंसर ऐसे भी रख सकते हो, ऐसे न्यू टू लिखा बिकॉज लैम्डा इज अ स्केलर एंड 11 इज अ स्केलर, लैम्डा इनटू 11 इज अनदर स्केलर व्हिच वी डिनोट बाय म्यू. सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ लाइन इन वेक्टर फॉर्म. तो आपको इसकी निकालनी है इक्वेशन ऑफ लाइन इन वेक्टर फॉर्मेट, क्वाड्रेंट फॉर्म. वेक्टर फॉर्म इज सिंपल है, दिस इज ए दिस इज बी, देन इक्वेशन ऑफ लाइन r इज इक्वल टू लैम्डा बी, सम टू द वैल्यूज. अब क्वाड्रेंट फॉर्म में हम ऐसे भी डायरेक्टली निकाल सकते हैं. डायरेक्टली क्या है, अगर मैं जैसे हम पहले कर रहे थे x माइनस x1 x माइनस 3 बाय a, a है यहां पर 0 इक्वल टू y माइनस y1, y1 है माइनस टू माइनस प्लस 2 बाय b, b b है 0 इक्वल टू z माइनस z1, z1 है माइनस 5, माइनस टू माइनस आएगा प्लस 5 बाय c, c इज 11 हियर. ये आएगी इक्वेशन ऑफ लाइन इन क्वाड्रेंट फॉर्म. अगर आप डायरेक्टली लिखोगे क्या आता है, x माइनस 3 बाई 0 y प्लस 2 बाई 0 प्लस z प्लस 5 बाई 11. सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ, लेकिन अगर आप इंडिपेंडेंटली डायरेक्टली निकालोगे ये तो ऐसे हो गए. दूसरा है डायरेक्ट मेथड विदाउट यूजिंग वेक्टर फॉर्म. डायरेक्टली हो गया अब क्वाड्रेंट फॉर्म में, क्वाड्रेंट फॉर्म में इक्वेशन ऑफ लाइन, equation of line passing through the points 3, minus 2, minus 5 and 3, minus 2, 6 is. क्या इसके लिए फॉर्मूला, x माइनस एक्स वन बाय एक्स टू माइनस एक्स वन वाई माइनस वाई वन जो अभी हमने प्रूव की डिवाइड बाय वाई टू माइनस वाई वन, जेड माइनस जेड वन डिवाइड बाय जेड टू माइनस जेड वन. ये फॉर्मूला, दिस इज एक्स वन वाई वन जेड वन, दिस इज एक्स टू दिस इज वाई टू एंड दिस इज जेड टू. तो एक्स माइनस एक्स वन, एक्स वन इज थ्री by x2 minus x1 that is 3 minus 3 is equal to y minus y1, y1 hai minus of minus 2 divided by minus 2, minus 2 of minus 2 x2 minus x1, z minus z1, z1 kya hai minus 5, minus 5 into z2 minus z1 6 minus of minus 5. Therefore, we get x minus 3 by 3 minus 3 is 0. It's equal to y minus 2 minus plus 2 by 2 minus 2 plus 2, that is 0. It's equal to z minus 2 minus plus 5 divided by 6 plus 5, that's 11. Jo pehle bhi humne nikala. This is the equation of line in Quadrant form. Wahi maine yahan par bhi likha tha. X minus 3 by 0 is equal to y plus 2 by 0 is equal to z plus 5 by 11. This is the equation of line in quadrant form. So that is how we find the equation of a line passing through two points in both
vector and Cartesian form. This is sufficient for today. Thank you.